ये जो वॉइस आप सुन रहे हैं ये मेरे फ़ोन से ही रिकॉर्ड हो रहा है और ये बिल्कुल भी एडिट नहीं किया गया है। लेकिन अब देखो, अब ये एडिटिंग वॉइस है, कितना ज़्यादा क्रिस्पी एंड क्लियर लग रहा है। एक बार आप फिर देखो, ये मेरा नॉर्मल वॉइस है और आप पीछे देख सकते हो किस तरह पक्षी का और ये पीछे का जो शोर है वो आ रहा है। लेकिन अब देखो, एडिट करने के बाद मेरी वॉइस में कितना ज़्यादा फ़र्क आ चुका है। और आप एक चीज़ गौर करके देखो कि मैं कहीं भी माइक पैक नहीं लगाया हूँ और मैं जो भी बोल रहा हूँ ये मेरे फ़ोन के माइक से ही रिकॉर्ड हो रहा है। आप में से 99% लोग कैसे हैं, वीडियो को स्किप कर करके देखेंगे। भाई मैं आपको भी बताना चाहता हूँ कि आप भी वीडियो को स्किप कर करके देखोगे तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ आप कुछ भी सीख नहीं पाओगे। तो आपसे मेरा हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा देखना। इससे मेरा फायदा नहीं है, आपका फायदा ही होगा। आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कि कैसे आप मेरी तरह अपने वॉइस को क्रिस्पी एंड क्लियर बना सकते हो। और हाँ, वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे आप अपने पीछे का सभी नॉइज़ निस्टर भी हटा सकते हो। नॉइज़ निस्टर उसे कहते हैं जैसे आपके पीछे कोई पक्षी वक्षी आवाज कर रहे हैं ना, वो आपका एक चुटकी में ही हट जाएगा। इस वीडियो में जो जो भी बताया गया है, अगर आप इसको फॉलो करके अपने वीडियो में अप्लाई करेंगे ना, तो आपका वॉइस भी सुनेगा ना तो यही बोलेगा, आहा क्या माल है यार। तो चलो उतना टाइम बर्बाद नहीं करते हुए वीडियो को जल्दी देखा लेते हैं स्टार्ट। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। मेरे भाई, एक वीडियो पर सर्च करके बनाने में और आपको बताने में बहुत ज़्यादा मेहनत और टाइम लगता है। और मैं आपसे इस मेहनत के लिए कुछ नहीं मांगूंगा, बस मेरी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो ना यार। इसमें कुछ भी नहीं लगता है, बस ऐसे क्लिक करना है, ठीक है? कर दिया? तो चलिए उतना टाइम बर्बाद नहीं करते हुए वीडियो को जल्दी दिखा लेते हैं स्टार्ट। तो गाइस आ गए हैं अपने मोबाइल फ़ोन के एक्सरेंट पर। यहाँ आपको मैं एक बात क्लियर कर दूँ कि यहाँ आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है कैपकट। क्योंकि कैपकट के अंदर ना वॉइस और वीडियो अच्छी एडिटिंग होती है। आप यहाँ मैं आपको भी दिखाता हूँ, इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन कर लें तो फिर ये ओपन हो गया। इस तरह का आपके पास भी इंटरफेस आएगा। आपने न्यू वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना है। इधर जैसे आप न्यू वीडियो के ऊपर क्लिक करोगे कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। आपने वो वीडियो उठानी है जिसका आपने अपनी जो वॉइस है वो अच्छी तरीके से एनहांस करनी है। मैंने अपने उठा लिया है। फिर आपने मैं आपको यहाँ एक बात बता दूं कि लेयर किसे कहते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये लंबी सी जो लाइन बनी हुई है उसे लेयर कहते हैं। जिसे आपने अपने जो टाइम लाइन के ऊपर है उसे ले आना है। ये आपने आप डिलीट कर देना है। इसको डिलीट करने के बाद आपने अपनी लेयर के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आप स्क्रॉल करेंगे, यहाँ एक इनहैंस वॉइस का ऑप्शन है, उसके ऊपर आपने क्लिक करके इसे आपने ऑन कर लेना है। इसे 100 कर लेना है। इसे 100 करने के बाद इसके साथ वाला ना उसके साथ वाला इसे आपने ऑन रख लेना है। इसे ऑन करने के बाद फिर आपने इधर आ जाना है, इसको आपने अनेबल कर देना है। इसको अनेबल करने के बाद ये थोड़ा सा प्रोसेस लेगा। ये देखो, ये जो प्रोसेसिंग हो रही है, ये हो जाए फिर आगे का प्रोसेस मैं आपको समझाता हूँ। अब देखना आपकी वॉइस के अंदर कितना ज़्यादा फर्क आ चुका होगा। आपने फिर आ जाना इधर। इधर आने के बाद आपने मैं आपको जो बता रहा हूँ, आपने ये बिग हाउस वाला सेलेक्ट करके इसकी जो ओपेसिटी है इसको आप अपनी मर्जी से एडजस्ट कर सकते हो। मैं 100 रखता हूँ। फिर इधर आ जाना है ऑडियो के अंदर। इसे भी आपने ये जो वॉइस 1000 आप कर सुन देना रहे है। हैं, अब मैं आपको सुनाता हूँ अपनी वॉइस। ये जो वॉइस आप सुन रहे हैं ये मेरे फोन से ही रिकॉर्ड हो रहा है और ये बिल्कुल भी एडिट नहीं किया गया है। आपने सुना किस तरीके से मेरी वॉइस जो है एनहांस हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगला वीडियो आपको किसी टॉपिक के ऊपर चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।